दोस्तों, तो मेरा आज बहुत ज्यादा है घूमने का मन। तो मैं सोच रहा हूँ मैं और पापा ट्रेन बैठने चलेंगे। तो चलिए चलते हैं, पापा को पूछते हैं पापा जाएंगे कि नहीं। तो पापा किधर गए हैं? पापा पापा सुनिए ना, छोड़ो पहले बारिश देखिए। तो बारिश तो नहीं हो रही? नहीं, चलो अपने कार पे बाइक पे बैठते हैं। बाइक पे मेरा यहीं पे रखा हूँ। पापा जल्दी आइए, ट्रेन बैठने चलेंगे। आ रहा हूँ बेटा। चलिए जल्दी पापा बैठिए ना, पापा जल्दी बैठिए ना। रुको ना बेटा, एक मिनट। बैठिए पापा जल्दी बैठिए। उधर क्यों हो रहा है? मुझे चक्कर आ रहा है, मैं जा रहा हूँ। रुको बेटा, बैठ रहा हूँ। रुको, किसने से बैठ रहा हूँ, किसी तरह बैठ गया। चलो बेटा। अरे पापा, उधर तो ट्रेन बैठने जाना है। आज हम लोग बहुत मस्ती करेंगे, उधर बहुत कुछ खाएंगे और पिएंगे। घूमने का मन मेरा बहुत दिन से था, पर आप तो नहीं जा रहे थे। तो मैं आज पापा के साथ जा रहा हूँ घूमने के लिए। तो ट्रेन अभी बहुत रुकते हैं, तो ट्रेन भी रुका हुआ है, सुबह सुबह जा रहे इसलिए। तो अभी हम लोग जल्दी चलते हैं। और हम लोग ट्रेन के पास पहुँच गए हैं। चलो जल्दी से बाइक को किधर खड़ा करते हैं। नहीं बेटा, इधर नहीं करना, उधर चलो कर। ठीक है पापा, उधर ही करता हूँ। अरे पापा, आज बहुत ही मजा लगेगा अब मुझे और आपको। तो चलिए उधर जल्दी से घूम भी लेंगे। अरे बेटा, बजट क्यों रहे हो? अच्छा सॉरी पापा। चलो पापा उतरो, चलो ट्रेन की तरफ। बेटा मैं 5 मिनट में आता हूँ, तुम अंदर जाओ। ठीक है पापा, मैं अंदर जा रहा हूँ। अरे अंदर तो बहुत सारे गेस्ट बैठे हुए हैं, मैं क्या करूँ अब? मेरे को तो कुछ करना पड़ेगा। ट्रेन तो कब चलेगा मुझे पता भी नहीं है। ट्रेन के अंदर बहुत मजा आ रहा है, ट्रेन कब चलेगा? अरे ट्रेन तो चलने लगा रे, वाह! लेकिन पापा भी तक नहीं है। चलो पापा, मुझे लगता है आगे चल गए हैं। चलो आगे चलते जल्दी से हम लोग। अरे पापा तो मैं ही नहीं रहे, मैं क्या करूँ अब मुझे तो पापा को खोजना पड़ेगा, क्योंकि मुझे अभी तो बहुत ही लेट से पापा अभी तक मुझे मिले नहीं। मैं क्या करूँ? अरे जल्दी अभी चलते हैं, वरना मैं ट्रेन से उछल जाऊंगा। क्योंकि अगर पापा नहीं आएंगे तो मैं क्या करूँ? अब मुझे लगता है कि ट्रेन से मैं देख दूंगा, पर अभी नहीं, मैं गिर जाऊंगा। अच्छा थोड़ा सा खोज लेते हैं, क्योंकि पापा अगर आगे चल गए होंगे तो। अरे पापा तुम यहीं नहीं रह जाओ, मैं देख दिया, मैं जा रहा हूँ पापा को खोजने। मैं फॉर्चूनर अभी लाता हूँ, रुको 1 मिनट। फॉर्चूनर से भी मैं पापा के पास जाऊंगा अभी, क्योंकि अरे पापा को कॉल लगा रहा हूँ, उठा ही नहीं। चलो क्या करूँ अब? चलो फॉर्चूनर मंगाते हैं, क्योंकि पापा तो उधर ही, हमको लगता है पापा उधर ही हैं। चलो फॉर्चूनर जल्दी से मंगा लेते हैं हम लोग। अरे जल्दी फॉर्चूनर आ गया, चलो चलते हैं उधर, क्योंकि हम लोग को पापा, मुझे खोजना है पापा को। चलो चलते हैं। अरे हम लोग तो पहुंच गए हैं इधर। तो पापा को चलो खोजते हैं, पापा कहाँ गए हैं? अरे गाड़ी में गलती से टक्कर मारते। अरे मेरा बाइक तो यहीं पास है, पापा कहाँ गए? चलो पापा को खोजते हैं, पापा कहीं चले तो नहीं गए ना? तो अरे पापा तो इधर भी नहीं है। अंकल आप लोग ने पापा को देखा है? बेटा नहीं देखा है। अरे मैं क्या करूँ? अरे पापा जल्दी सब घर को देखते हैं। पापा शायद घर चले होंगे, पर बाइक पे चलते हैं, क्योंकि पापा घर चले होंगे तो मैं क्या करूँगा? चलो जल्दी से घर पे जाता हूँ। पापा तो घर पे नहीं, मुझे लगता है पापा घर चले होंगे। मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा, मैं कहाँ जाऊँ? अरे जल्दी, अरे मुझे जल्दी घर जाना है। गाड़ी का लगता है मुझे पेट्रोल भी खत्म हो गया है। अरे मैं तो घर पहुँच ही गया हूँ। अरे सॉरी अंकल, मैं गलती से आपको टक्कर मार दी। अरे भागो, रुको, कहाँ जा रहे हो? अरे भागो जल्दी से, अंकल मुझे मारेंगे। अरे जल्दी से मुझे घर जाना पड़ेगा। चलो पापा को देखा, मैं गिर जाता, मैं बच गया बड़ी मुश्किल से। पापा तो जल्दी से देखते हैं पापा घर के अंदर है कि नहीं। अरे मुझे तो डर भी लग रहा है। चलो जल्दी से ऊपर चलते हैं, तो पापा को देखते हैं। अरे पापा किधर है? अरे तभी पापा कहाँ चले गए थे? मैं आपको कितना खोज रहा हूँ। कहीं नहीं बेटा, मैं गलती से ट्रेन चला गया, इसलिए मैं घर आ गया। अरे पापा मैंने आपको कितना कुछ आपको पता है। सॉरी बेटा, मुझे माफ कर दो। चलो पापा, आप तो वैसे मत भागना, मुझे बहुत डर